देखो घबराने वाली बात कोई नहीं है, आपके दिमाग में थोड़ी सी दिक्कत है, आप थोड़ी टेंशन कम लीजिए, मैं कुछ नींद की गोली दे रहा हूँ, ये ले लेना। डॉक्टर साहब ये गोली कब लेनी है? बेटा तू नाचती हुई लड़की को तो खूब लाइक करता है, लेकिन आज देखती हूँ मेरे लिए तू कितने लाइक सब्सक्राइब करता है। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में जय माँ सरस्वती लिख दे। ये गोली आपकी बीवी को लेनी है सुबह दोपहर शाम। जब ये सो जाएंगी तो आपका दिमाग थोड़ा शांत रहेगा, टेंशन कम लोगे तुम। अरे डॉक्टर साहब आपको कैसे पता? अरे भाई साहब मैं भी अपनी बीवी को गोली देकर आया हूँ ना, तो कॉल कर दिमाग खराब करती रहती है मेरा। ये भगवान क्या जुल्म है।